हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए विंटर स्पेशल में एक और नई रेसिपी जो है अदरक का हलवा। अदरक का हलवा कैसे बनाते हैं वो मैं आज आपको बताऊंगी। ये सेहत के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। विंटर्स में जब हमारा नज़ला खांसी ज़ुकाम होता है उस समय ये हमारे गले में ख़राश होती है, बहुत ही फ़ायदा करता है। गरम गरम 1 चम्मच या 2 चम्मच हलवा आप इसे गरम दूध के साथ अगर लें या गरम पानी के साथ लेंगे बहुत ही फ़ायदा करता है। ये कैसे बनाना है, क्या क्या चाहिए वो मैं बताती हूँ। फ्रेंड्स, ये मैंने अदरक लिया है, करीब करीब ये 150 ग्राम करीब अदरक है, 150-200 ग्राम लगभग। इसको मैंने छील के अच्छे से धो लिया। धोने के बाद मैंने ये कट करके रखा हुआ है। देखिए, ये मैंने कट करके रखा हुआ है और इसको अब मैं मिक्सर में ग्राइंड करूँगी। ग्राइंड करके स्मूथ सा पेस्ट बनाना है मुझे, उसके बाद हलवा तैयार करेंगे हम। फ्रेंड्स, मैं इसे जार में डाल लेती हूँ अब। इसका हम स्मूथ सा पेस्ट बनाएंगे। फ्रेंड्स, ये देखिए, ये स्मूथ सा पेस्ट तैयार हो गया है और इसमें जो बाल वाल से दिख रहे हैं इसको आप छान भी सकते हो और ऐसे भी बना सकते हो। इसको पानी, ये सारा मैंने कढ़ाई में डाल लिया है। अब इसमें देसी घी डाल के मैं इसको भूनूंगी अच्छे से गुलाबी होने तक। तो इसमें देसी घी डालेंगे हम। देखिए, ये 3-4 चम्मच डालेंगे, ज़्यादा घी नहीं डालेंगे क्योंकि ये ना फिर गले में, सर्दियों का टाइम है तो ये जम जाता है। तो हल्का हल्का घी डाल के उसको भूनेंगे। गैस जला लेते हैं फ्रेंड्स। अब स्टार्ट करेंगे इसे भूनना। धीमी धीमी आंच में इसे भूनेंगे हम, लगातार चलाते हुए, क्योंकि अदरक है ये नीचे लगने लग जाता है कढ़ाई में, इसलिए हम हल्की आंच में बहुत आराम से भूनेंगे इसे। देखिए, इसको इस तरह भूनना है। इसी तरह भून लेंगे हम इसे। कम से कम 15-20 मिनट लगेंगे इसको भूनने में। बस लगातार आप चलाते रहें हल्की हल्की गैस में। देखिए फ्रेंड, कितनी अच्छे से भुन रहा है ये, और गाढ़ा भी हो गया है पहले से। मुझे करीब करीब 10 मिनट हो रहे हैं इसको भूनते हुए, और अभी 10 मिनट और भी लगेंगे इसमें। देखिए फ्रेंड्स, भूनते भूनते मुझे करीब 20-25 मिनट हो गए हैं और इस तरह से ये टेक्सचर हो गया है इसका। और इसी में मैं डालूँगी अब मावा। ये मैंने मावा लिया है, करीब करीब 150 ग्राम मावा है। इसका डालूँगी मैं इसमें, ये मावा करीब 100 ग्राम करीब मैंने मावा लिया है इसमें। अब इसको भी इसके साथ भूनूंगी पहले अच्छे से। देखिए, मिक्स कर लिया मैंने इसमें। अब मैं इसमें डालती हूँ चीनी। चीनी मुझे डालनी है, ये करीब करीब 2 कटोरी में चीनी डालूंगी इसमें। 1 कटोरी, 1 कटोरी और डालूंगी इसमें। 2 कटोरी चीनी डालूंगी, क्योंकि बहुत तीखा होता है ये अदरक, तो उसमें थोड़ा मीठा ही खाया जाता है ये। और ये डालूंगी मैं थोड़ा सा, करीब करीब आधा कप ही दूध लिया मैंने, मलाई और दूध, वो मैं इस पर डाल दूँगी। अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि चीनी घुल जाए इसमें। फ्रेंड्स, ये गाढ़ा होने तक अब हमें पकाना है इसे। फ्रेंड्स, इसे चलाते रहना है, और ये अगर रोकेंगे तो ये बीच में चिपक जाता है। मेरा भी इसमें कढ़ाई में काफ़ी चिपक गया है ये, लेकिन ये बाद में आराम से निकल जाएगा, छोड़ देगा कढ़ाई। देखिए फ्रेंड्स, ये रेडी है हमारा अदरक का हलवा। ये अदरक का हलवा कहने के लिए है, लेकिन देखा जाए तो ये एक मेडिसिन है जो हमारे गले के लिए बहुत ही अच्छा है। सर्दी के मौसम में आप इसे बनाएं घर में और सब लोगों को खिलाएं। आपको अगर ये मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, और एक बार आप ज़रूर ट्राई करें। और फ्रेंड्स, इसे बना के रख लें, ख़राब नहीं होता है ये। मैं 1-1 महीने ख़राब नहीं होता, बना के रखते हैं इसको। और ये पूरा सीजन आपका, अगर आप बना के रखोगे 100-150 ग्राम का बना लो आप। अदरक का ज़्यादा बनाने की ज़रूरत नहीं। देखिए, काफ़ी बनाइए, किसी टिफ़िन में या टाइट बॉटल में आप भर के रखें फ्रिज में,
जब आपको खाना हो तब आप इसे एक चम्मच निकालें और गर्म दूध या गर्म पानी के साथ इसे खाएं, तो ये पूरा मेडिसिन का ही काम करता है। तो फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स करना ना भूलें। थैंक यू।